देखो, जैसे ही इस लकड़ी काटने वाली मशीन में इंसान का हाथ आ जाता है तो ब्लेड एकदम से रुक जाती है। लेकिन मशीन को कैसे पता चला कि ये हाथ हैं या लकड़ी? तो असल में मशीन के मेटल ब्लेड में कम पावर का इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता रहता है, लेकिन लकड़ी में करंट ट्रांसफर होता नहीं है। इसलिए जब कोई हाथ ब्लेड के पास आता है तो ब्लेड से करंट निकलकर हाथ में चला जाता है, जिसे मशीन तुरंत डिटेक्ट कर लेती है और ट्रिगर दब जाता है, जिससे ब्रेक का कारतूस शूट हो जाता है और विद इन 5 मिलीसेकंड में ब्लेड को रोक लेता है। अगर आप साइंस में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।